हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मोर आ गोटे नुआ वीडियो को आपण मानक स्वागत। आज आम बनइबा गोटे गुजराती डिशटे जार ना हूँ खानवी। यहाँ खाइबा को बहुत ही मजेदार लगी था। आईटा गोटे स्नैक्स आइटम। चलो देखी नवा आर प्रोसेस। प्रथम गोटे जगार मु गोटे कप बेसन नहीं, गोटे कप बेसन हिसाब रे गोटे कप दही नहीं। गोटे कप दही आ बेसन पाइका आम जो कप्रे मापिकी नहीं से कप्रे ही 2 कप्र पानी नवा। 2 कप पानी नहीं से आम अल्प किछि लुण हलदी लुण हलदी पकेबा। तापरे आपण जदि पारिबे लंका को छेचिकी पकई पारिबे। मुझे चिल्ली सॉस यूज करिछि। तापरे आपण अदा छेचा बा अदा पेस्ट आपण जहाँ इच्छा से अनुसार नेबे। नेकी ताको भल भाव रे पूरा गोलई देबे। आर कंसिस्टेंसीटा पूरा पानिया कंसिस्टेंसी रहिबो। ताको पूरा पानी पानी रखिबे। देखंतु तापरे एबे गोटे पैन टे बसैकी से आमरे से बैटरटा को ढाली दबा। ढाली देके भल से गोलेइबे जमती पूरा थिक हो सेटा। थिक हो गला परे गोटे थालीर पछपटे आपण किछि ऑयल ग्रीस करी ता ऊपर भल भाव रे खेलई नेबे। जेते पतला को आपण करि परिबे। तापरे एटा को टिके रेस्ट पई छाडी देबा। सेटा सुखी जिवो टिके। सेति पई हमें तापरे गोटे तड़का तैयारी कर देबा। से पैन रे आपण किछि फुटण भुसुआ पत्र लंका आउ ग्रेटेड नड़िया पकेबे। पकईकी सांगे सांगे फ्लेम ऑफ कर देकी ताकू टिके गोलई देबे। गोलई देकी एबे से जो बैटरटा हमर हेकी प्रस्तुत होइतिला ता ऊपर आपण पकई देबे। पकई सारा परे पूरा हल्का हाथ रे धीरे धीरे ताकू काटिबे। देखंतु ए भली भाबे काटी देबे। काटी सारा परे आपण पूरा सेही भली हल्का हाथ रे धीरे धीरे रोल भलिया ताकू राउंड राउंड कर देबे। राउंड कर देबे। देखंतु केडे सुंदर भाबे से राउंड हो जाउची। एटा खाइबा को बहुत ही टेस्टी मध्य लागितिला। देखंतु भितर नड़ियार स्टफिंग यहाँ बहुत ही टेस्टी बहुत ही मजेदार। निश्चिंत थरे या घरे ट्राए करूँ आ खातु। यहाँ स्नैक्स हिसाब से समस्ते छोटू बड़ जाए समस्ते खाई पारे। थैंक यू।